दोस्तों छोटा सा ब्लॉग बना रहा हूँ, शायद आप लोगों को पसंद आएगा। यहाँ से ऊपर चलते हैं, ठीक है जी। आप ये देखिए दोस्तों जी, लोग बाग इतना दान पुण्य करते हैं। जंगल में भी देखो पानी रखा हुआ है, जिससे कोई पक्षी पी ले, ठीक है, जानवर पी ले, ठीक है जी। हाँ, देख रहे कितना अच्छा काम करते हैं। मगर इसमें देखो कूड़ा कबाड़ इतना डल चुका है, आप ये देख सकते हैं कि मैं क्या बताऊँ आपको। ये देखिए दोस्तों, क्योंकि ये सब कूड़ा डला हुआ है, इसमें कूड़ा है, पानी है ये, ठीक है जी। और ये ज़्यादा पुराना नहीं है, कल परसों में ही पानी भरते हैं वो डेली आके, मगर इसमें जो है ना गंदा हो जाता है, मैं आपको बता रहा हूँ, ठीक है जी। और मैं आपको आगे भी दिखाने की कोशिश करूँगा, आगे भी बताऊँगा दोस्तों, ठीक है। लोग आते हैं यहाँ पानी डालने के लिए जानवरों के लिए, ऐसी ये बात नहीं है, क्योंकि जो पक्षी होते हैं, जानवर होते हैं, वो इनको पीते हैं, ठीक है जी। और मैं आगे बढ़ता हूँ, और भी आगे मैं आपको दिखाऊँगा जहाँ लोग पानी डालते हैं पक्षियों के लिए। सब ऐसे नहीं कि कठोर दिल है, रहम दिल भी बहुत है, ठीक है। हाँ जी, भगवान को मानने वाले भी बहुत हैं, ऐसी बात है, ऐसी बात नहीं है, मैं आपको बता रहा हूँ। और दिखाता हूँ, चलता हूँ आगे, दिखाता हूँ आपको दोस्तों। मैं अब आगे बढ़ रहा हूँ दोस्तों, आपको दिखाने जा रहा हूँ जहाँ लोग पानी डालते हैं, और आगे इससे आगे थोड़ा सा और। जी हाँ, आज मैं इसी के ऊपर एक छोटा सा ब्लॉग बना रहा हूँ दोस्तों। ये देखिए दोस्तों, जिसमें उनको मिलता है वो पानी डाल देते हैं। देखिए दोस्तों, ये भरा हुआ है, देख रहे हैं, ये पानी भरा हुआ है दोस्तों, और इसी में डालते हैं पानी। आप देख लीजिए, ये पानी भरा हुआ है दोस्तों। ये देखिए पानी है, जिससे पक्षी जानवर पानी पी लें। देखिए, देख रहे हैं आप जी। हाँ जी, देख सकते हैं आप दोस्तों, ये पक्षियों के लिए है। पानी भी भरा हुआ है, देख सकते हैं आप इसमें पानी दोस्तों। ये देखिए, ये देख सकते हैं पानी, ठीक है जी। हाँ जी, पानी भी आप देख सकते हैं इसके अंदर। ये छोटा सा ब्लॉग मैं इसलिए बना रहा हूँ। देखो दोस्तों, दाना भी यहाँ डालते हैं लोग। ये पड़ा हुआ है, देखो ये दाना, देखो ये पड़ा हुआ है, ये दाना है दोस्तों, ठीक है जी। और आपको मैं थोड़ा और आगे भी चल के दिखाता हूँ। लोग बहुत दान पुण्य करते हैं, ऐसी बात नहीं है। यहाँ पे आके जो बनता है वो सुबह के टाइम लोग आते हैं, यहाँ डालते हैं दोस्तों। और आगे दिखाने जा रहा हूँ दोस्तों मैं आपको भी, ठीक है जी। और भी दिखाने जा रहा हूँ दोस्तों जहाँ डालते हैं। देखिए दोस्तों, इसके अंदर भी पानी भरा हुआ है। लोग दान पुण्य करने वाले बहुत है, ऐसी बात नहीं है ऐसे कि सब एक से ही होते हैं, नहीं। देख सकते हैं, ये देखिए। और यहाँ सुबह के टाइम में लोग डालते हैं दाना पानी डालते हैं, ऐसी बात नहीं है। लोग दाना पानी डालते हैं दोस्तों, सब लोग एक से नहीं होते हैं। आप देख सकते हैं दोस्तों, ये देखिए जी। हाँ जी, देख सकते हैं आप इस नज़ारे को, इस खूबसूरती को। बहुत ही प्यारा, बहुत ही खूबसूरत नज़ारा दोस्तों। जी हाँ, छोटा सा ब्लॉग बनाया है, शायद आप लोगों को पसंद आएगा दोस्तों। जी हाँ, दान धर्म पुण्य